નમસ્કાર મારા વહાલા વિદ્યાર્થી મિત્રો આજે વાત કરીશું પ્રોજેક્ટ પ્રવૃત્તિ બુક ધોરણ અને પ્રવૃત્તિ કહાની એટલે કે તમારે હિન્દીની અંદર સરસ મજાની બે કહાનીઓ લખવાની છે અને તેની સંપૂર્ણ વાત આ વિડીયોની અંદર કરીશું એ પેલા ચેનલની અંદર પ્રથમ વખત આવ્યા છો તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ચેનલને ખાસ સબસ્ક્રાઈબ કરી દેવી તો પહેલી પ્રવૃત્તિ છે કે તમે આજ દિન સુધીમાં અનેક વાર્તાઓ વાંચી હશે અલગ અલગ ધોરણમાં અભ્યાસ દરમિયાન પાઠ્યપુસ્તકમાંથી તેમજ શાળા પુસ્તકાલય કે અન્ય જગ્યાએથી વિવિધ વાર્તાઓ વાંચી જશે ટીવી મોબાઈલમાં પણ તમે હિન્દી વાર્તાઓ જોઈ કે સાંભળી હશે અહીં તમારે આજ દિન સુધીમાં તમારા પાઠ્યપુસ્તકમાં ના આવેલી હોય તેવી બે હિન્દી વાર્તા વાંચવાની છે અને આ વાર્તા વાંચ્યા બાદ તમારે જાતે હિન્દીમાં ફરીથી લખવાની છે શક્ય છે કે તમે વાંચેલી મૂળ વાર્તા બહુ લાંબી હોય અને જાતે લખતા તે ટૂંકી થઈ જાય

मेहमानों का इंतजार करता था बीमारी के कारण शेर को खाना नहीं मिल पा रहा था इसीलिए वो मेहमानों को खा जाता था। जो उनसे मिलने आते थे, एक दिन सुबह सुबह उसकी पत्नी ने उसे बताया कि उसकी सांस बहुत खराब और भयानक है ये सुनकर शेर शर्मिदा और क्रोधित हो गया वो दूसरों से इस जानकारी की पुष्टि करना चाहता था इसीलिए उसने अपने गुफा के बाहर से तीन अन्य लोगों को बुलाया भेड़े पहले आ गई भेड़े मुझे बताओ कि क्या मेरे मुंह से बदबू आ रही है शेर ने अपना मुंह चौड़ा करके पूछा पेड़ ने जवाब में दिया हा दोस्त ये सोचकर कि शेर एक खुला जवाब चाहता है तुम्हारी सांस किसी तरह से बंद लग रही है शेर को ये भाषा पसंद नहीं आई भेड़ उस पर कूद पड़ी और मर गई फिर भेड़ियों को बुलाया गया शेर ने पूछा तुम क्या सोचते हो क्या मेरी सांसें बहुत खराब हो गई है भेड़िए ने देखा कि जानवरों पर क्या बीत रही है वो बहुत सावधानी से एक सवाल का जवाब देना चाहता था भेड़िए ने जवाब दिया कौन कहता है कि तुम्हारी सांसें बहुत खराब है इसकी मिठास फूलों की मिठास से तुलना की जा सकती है जवाब सुनकर शेर गुस्से से दहड़ा और तुरंत हमला कर दिया जिससे भेड़िया मर गया शेर फूक कर बोला चापलूसी करने वालों आखिर में लोमड़ी की बारी आई शेर ने उससे भी सवाल किए लोमड़ी को अच्छी तरह पता था कि भेड़िए और भेड़ों के साथ क्या हुआ था उसने खांसना और गला साफ करना जारी रखा और फिर कहा ओह यारे दोस्त मुझे पिछले कुछ दिनों से बहुत बुरी सर्दी लगी हुई है इस वजह से मैं कुछ भी सूंघ नहीं पा रहा हूँ चाहे वो अच्छी हो या बुरी शेर ने लोमड़ी को न मारने का फैसला किया तो ये कहानी पर से क्या सीख मिलती है अगर हम बिना किसी गलती के परिणाम भुगतान भुगतना नहीं चाहते तो हमें बुरी संगति और खराब परिस्थितियों से बचना चाहिए कई बार कुछ परिस्थितियों से बचना उचित होता है। वार्ता नंबर किसान और कुएं की कहानी। एक गांव में एक किसान रहता था वो अपने खेत के लिए पानी के स्रोत की तलाश कर रहा था तभी उसकी नजर उसके पड़ोसी के कुएं पर गई किसान ने अपने खेत के लिए कुएं को खरीद लिया दूसरे दिन जब किसान कुएं पर पानी लेने गया तब इसके पड़ोसी ने उसे ये कहकर पानी देने से मना कर दिया कि मैंने तुम्हें कुआ बेचा था ना कि उसका अंदर का पानी। पड़ोसी की इस बात को सुनकर किसान पूरा हैरान रह गया उसने दिन रात सोचा कि अब क्या किया जाए काफी सोचने के बाद उसके दिमाग में एक युक्ति आई अगले दिन किसान पड़ोसी के पास गया और उसने उससे कहा कि तुमने मुझे अपने कुएं कुआ बेचा था ना तो आप ये पानी मेरे कुएं से निकाल लो क्योंकि तुम मुझे अपना कुआ बेच चुके हो और अब कुएं पर तुम्हारा कोई अधिकार नहीं है किसान की बात सुनकर उसके पड़ोसी को उसकी गलती का एहसास हुआ और उसने किसान से माफी मांगी और फिर किसान को कुएं से पानी लेने दिया सीख इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें कभी भी छल नहीं करना चाहिए क्योंकि छल करने से कुछ नहीं मिलता विद्यार्थी मित्रों आप प्रकार ने जो तुम सॉल्यूशन तुम्हारी प्रोजेक्ट बुक में मेलवा मांगो छो तो चैनल ने खास सब्सक्राइब करी तमारा मित्रों सुधी आ वीडियो शेयर करवानो भूलशो नहीं